हेलो यूट्यूबर्स, वेलकम टू द चैनल ब्लॉगर शर्मा। मैं हूं आपका होस्ट राम। आज इस वीडियो में मैं एक और अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूं एंड इस अनबॉक्सिंग में मैं दिखाऊंगा आपको HRX के ये वाइट स्नीकर्स जो कि मैंने रिसेंटली ऑर्डर किए हैं। एंड वाइट के साथ साथ इसमें काफ़ी कॉम्बिनेशंस है, तो देखते हैं ये कैसा लगता है और क्या है इसके रिव्यूज़, क्या है इसका प्राइस पॉइंट। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, दिस इज़ द बॉक्स आई गेट फॉर दीज शूज़। और आप इसकी हालत देख सकते हैं, इसका ओरिजिनल बॉक्स नहीं है और यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। ये आपका बारकोड और बाकी सारे इन्फॉर्मेशन, प्राइस भी इसका 3299 यहाँ पे मेंशन है और साइज़ भी मेंशन है। ये फ्लिपकार्ट का अपना बारकोड है जिसमें कि साइज़ और शूज़ की इन्फॉर्मेशन मेंशन है। चलिए ओपन करते हैं इसे। सो दीज आर दी शूज़। ओपन करते ही आपको शूज़ देखने को मिल जाएंगे, कोई एक्स्ट्रा पैकिंग नहीं है, कुछ नहीं है। और ये HRX का एक टैग मिलता है। अभी शूज़ को निकालते हैं और इस बॉक्स को साइड करते हैं तो शूज़ हमारे कुछ ऐसे दिखते हैं। एंड ये बॉक्स इस शूज़ के लिए है ही नहीं, इसकी वजह से ये शेप भी थोड़ी बहुत चेंज हुई है जो आपको इतनी नोटिसेबल नहीं होगी, लेकिन अगर आप रियल में देखेंगे तो थोड़ा पता चलेगा। तो ये 3 शेड्स में है ये शूज़ और इसके बारे में डिटेल में बताता हूँ। और ये HRX का टैग है, इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जो कि मैंने आपको बॉक्स पे दिखा दी थी। और ये प्राइस भी मेंशन है 3299। अब इसको साइड करते हैं और ये आपको अपर सेक्शन में परफोरेटेड डिज़ाइन मिल जाएगा, मिड सेक्शन में आपको परफोरेटेड डिज़ाइन मिल जाएगा और ये जो फ्रंट पोर्शन पे भी सेम पैटर्न यूज़ किया गया है, काफ़ी ब्रीदेबल डिज़ाइन है। और अगर बात करें हम इस ब्लैक पोर्शन की तो ये मुझे सिंथेटिक मटेरियल लग रहा है, लेकिन काफ़ी अच्छा पैटर्न है इसका और काफ़ी डिज़ाइनर लग रहा है। बैक में भी ये आपको देखने को मिल जाएगा और ये जो बैक में आपको ब्लैक के ऊपर ये लाइनिंग देखने को मिल रही है, ये डिज़ाइन कुछ यूनिक है और काफ़ी अच्छा लगता है, ट्रेंडी लग रहा है, काफ़ी अच्छा है। आप ध्यान से देखेंगे तो लाइंस इसमें कोई पैटर्न नहीं है, लेकिन फिर भी काफ़ी ट्रेंडी लगता है ये। और अब आते हैं सोल पे, तो सोल काफ़ी हार्ड है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और ये डिज़ाइनर है और आपको ड्यूल टोन देखने को मिल रही है, वाइट और डार्क मरून बोलूँगा मैं इसे, क्योंकि ये रियल में डार्क मरून है और यहाँ पे भी आपको थोड़ा पैटर्न देखने को मिल जाता है। अपर पोर्शन में ये जो आपको ब्लैक कलर के बेस पे डार्क मरून कलर से HRX की ब्रांडिंग दी गई है, ये काफ़ी हाईलाइट हो रही है। शूलेस का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और ये जो क्रिस क्रॉस पैटर्न में आपको ये शूलेस का डिज़ाइन मिलता है। और ये जो छोटी छोटी डिटेलिंग जैसे कि ये आईलेट और ये छोटा पोर्शन डार्क मरून कलर में है, ये काफ़ी आई कैचिंग लग रहा है। और अब मैं आपको अंदर से दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी आपको बाकी सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। नाउ टॉकिंग अबाउट द इनर पोर्शन, यहाँ HRX की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और इनर पोर्शन काफ़ी सॉफ्ट है, आपको काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा। यहाँ पे भी आपको फोम भरपूर मिलेगी। साइड्स में जैसे कि आप देख रहे हैं काफ़ी फोम है यहाँ पे और काफ़ी अच्छा कलर कॉम्बिनेशन है। नीचे में आपको डार्क मरून कलर से ये आपका जो सोल है और इसका पैटर्न देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं इसके प्राइस की, तो ये मुझे 1560 रुपीज़ का पड़ा है। मुझे ये नहीं पता इसका रेगुलर प्राइस है या फिर सेल प्राइस है और मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। अब मैं इसका ऑल साइड लुक आपको दिखा देता हूँ, आप चेक कर सकते हैं कैसा लगता है। साथ ही में मैं आपको एक पिक्चर भी इसके साथ ही अटैच कर दूंगा, आप उसमें भी देख सकते हैं कैसा लगता है। सो गाइज़, अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हिट कीजिए लाइक बटन को। मैं ऐसे ही मोटिवेटेड रहूँगा और आपके लिए और वीडियोज़ लाता रहूँगा। तो टिल देन कीप वॉचिंग ब्लॉगर शर्मा। बाय बाय, टेक केयर।